एक जंगल में एक ठंडे पानी की नदी होती है। उसमें हर जानवर नहाता है। हाथी भी एक दिन उस नदी में नहाने लगता है। ठंडे ठंडे पानी में नहाऊंगा मैं इस पानी में खूब मजे ले लेके नहाऊंगा। फिर वो हाथी मजे मजे से उस नदी में खूब नहाता है। जब वो नहा रहा होता है तो पानी जोर जोर से उछल रहा होता है, क्योंकि हाथी का वजन ज्यादा होता है और ज्यादा वजन की वजह से जब वो नहाता है तो पानी खूब उछल रहा होता है। मुझे तो बहुत मजा आ रहा है नहाते हुए। मैं तो यहाँ पे रोज नहाया करूँगा। पानी इतना उछल रहा होता है कि नदी की एक बेचारी प्यारी सी मछली उड़कर दूर जाके जमीन पर गिरती है। बचाओ बचाओ, कोई मेरी मदद करो। मछली की आवाज सुनकर हाथी उसके पास जाता है और उससे पूछता है कि क्या हुआ। तुम्हारे पानी में नहाने की वजह से मैं यहाँ पे आके गिर गई हूँ। मुझे प्लीज दोबारा पानी में जाने दो। मुझे पानी में भेज दो, नहीं तो मैं यहाँ पर बगैर पानी के मर जाऊंगी। हाथी उसको जल्दी से अपनी सूंड से पानी के अंदर भेज देता है, जिससे वो बच जाती है। वो बहुत खुश होती है कि हाथी ने उसकी मदद की। फिर वो हाथी का शुक्रिया अदा करती है और वहां से चली जाती है। इस तरह हाथी की मदद करने से एक मछली की जान बच जाती है।